तो फ्रेंड होंडा लेवो, इसमें जो प्रॉब्लम था टिंग टिंग आवाज़ था, ये पिस्टन सीज हो गया था इसलिए आवाज़ था, ठीक है ना। तो ये पिस्टन हम लोग न्यू डाल देंगे, ये हो गया न्यू वाला, ठीक है ना। देखें रिंग पिस्टन हम फिट कर दिए, यहाँ पे टच करो। तो फिर हम कुछ देखें, एक इधर आ गया, दूसरा यहाँ पे ये करो, तो यहाँ पे है, ठीक। कैमरा पकड़ो, टच करो यहाँ पे। तो फिर एक यहाँ पे, ठीक है ना, एक यहाँ पे, दूसरा यहाँ पे, एक इधर। तो फटाफट से हम लोग इसमें इंजन ऑयल डाल देते हैं। हाँ, डाल देकर फंसा देंगे, ठीक है ना। इसका देखिए बोर किया, बिल्कुल टांस हो गया, बोर भी सही हुआ। तो इसमें भी थोड़ा सा ऑयल डाल देते हैं हम लोग। थोड़ा सा हम लोग फिट कर देते हैं, ठीक है ना। तो फिर कनेक्टिंग में हम लोग स्टोन पिन फंसा लेते हैं, ठीक है ना। तो तब क्या करेंगे, स्टार्ट करके साउंड सुनेगा। पहले वाला जो साउंड देखा था टिंग टिंग आवाज़ करता, अभी एकदम बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है ना। 90% सही, 90% मतलब 100% हो जाएगा। बैठ गया ना, लॉक फंसा। तो फिर अभी हम लोग फटाफट से फिट कर लेते हैं, ठीक है ना। तो देखिए कंप्रेसर रिंग एक आ गया इस तरफ और एक इस तरफ दिखाई देता है, ठीक है ना। एक साइलेंसर, एक कार्बोरेटर वाली रिंग, तो 2 स्टेट में डालते। तो फिर हर एक मिस्त्री का काम अलग अलग होता है, कोई भी काम सर्विस हो, चाहे इंजन का कोई रेसिबन लगाता है, कोई नहीं लगाता है। जैसे हम लगाते हैं रेसिबन डालते हैं ताकि लीकेज प्रॉब्लम ना हो। 10 मिस्त्री का काम 10 तरफ का होता है फ्रेंड, ये तो 90% हम देख लिए। अच्छा धीरे धीरे तो अभी फटाफट से हम लोग फिट कर लेते हैं, स्टार्ट है साउंड दिखाते, ठीक है ना। फटाफट से फिट करते, नहीं फंसता है, रुको। तो फिर देखिए फंस चुका, धीरे धीरे फंसा, हिलाओ थोड़ा सा, हिलाओ अप एंड डाउन करो। हाँ चलो बैठाओ, प्यार से बैठाओ, बुश में बैठ जाएगा। हिलाओ थोड़ा सा हिलाओ, तो थोड़ा सा मारते रुको। तो फिर गलत मत सुनना, थोड़ा सा हाथुरा मारते, जल्दी होगा, आदमी काम है, क्या करेंगे। बैठ गया, बिल्कुल बैठ गया। थोड़ा बहुत हाथुरा मारना पड़ता है, फिर जो रियल करते हैं वही दिखाते हैं हम। तो फटाफट से अभी एक रोलर आता है, ये ब्लॉक का अंदर सिलेंडर का अंदर, फटाफट से हम फंसा लेते हैं, ठीक है ना। तो फिर हेड गैस में से रेसिबन लगा के हेड भी फंसा लेते हैं। तो फिर रोलर थोड़ा सा ख़राब था, ठीक है ना, इसलिए हम लोग ये लगा देंगे, ठीक है ना। तो ये हीरो का माल हो गया, देखें 80 रुपया कीमत है इसका। थोड़ा टच करते हैं पे, देखो तो 80 रुपये इसका कीमत है, ठीक है ना। हीरो का पार्ट्स हो गया। चलो ये पुराना वाला गया, तो फटाफट से हम लोग फंसा लेते हैं पे, ठीक है ना। तो फिर रोलर फंस चुका है, ठीक है ना, न्यू वाला। तो अभी हेड गैस्केट में रेसिबन देखे फंसा लेते, ठीक। फटाफट से हेड फंसा लेते हम लोग। तो फिर हेड गैस्केट में रेसिबन देखे गैस्केट बैठा लेते, ठीक है ना। तब फिर हेड हम लोग फंसा लेते हैं, ठीक है ना, फटाफट से। तो फ्रेंड चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो फ्रेंड हेड फंसा लेते हम लोग, ठीक है ना। फंसाओ, धीरे धीरे फंसाओ, थोड़ा सा हिलाओ। तो फिर 2 आदमी का जरूरत है। तो फिर हम फंस चुका है, ठीक है ना। अभी धीरे धीरे 4 वाशर डाल के स्टेट फंसाते, अंदर बोले 8 नंबर वाला 2 बोल्ट होता है, वो भी फंसा लेते हम लोग फटाफट से, है ना। ऐसा बोल्ट है, फंस जाओ, दो साइड में 2 लगता है फिर। चलो वाशर सा डालते हैं, हाँ थोड़ा सा वाशर देखे लोग 12 नंबर नाट को फंसा लेते। तो फ्रेंड्स सब टाइट हो गया, 12 नंबर 4 नाट भी टाइट हो गया, 2 जो स्टेड है 8 नंबर का अंदर में वो भी टाइट हो गया। तो कंप्लीट हो गया हम लोग का टाइट, ठीक है ना। तो अभी टाइमिंग सिम का इस पॉकेट फंसा के टाइमिंग मिला लेते फटाफट से, ठीक है ना। तो फ्रेंड देखिए इस पॉकेट भी फंसाते, अभी टाइमिंग में है, ठीक है ना। 12 नंबर बोल्ट है,
करीब 1 इंच लंबा। इसको हम टाइट कर लेते फटाफट से, ठीक है ना। लगभग कंप्लीट, थोड़ा सा टाइम लगा, 2 मिनट के अंदर स्टार्ट कर देंगे, फटाफट से टाइट कर लेते। तो फ्रेंड टाइफिट भी मिला ले, ठीक है ना। टाइफिट भी से बिल्कुल हो गया हम लोग का। यहाँ 12 नंबर बोल भी टाइट कर दे, पेचकस फंसेगा झटका मार के टाइट कर दिया, ठीक है ना। देसी जुगाड़ लगा तो करना ही पड़ेगा। तो हो गया। तो कार्बोरेटर का नट सब टाइट कर लेते फटाफट से। अभी स्टार्ट कर देंगे, ठीक है ना। फटाफट से लगाओ। साइलेंसर भी फिट कर लेते, ठीक है ना। तो आवाज़ बहुत करेगा, तब जाके पता चलेगा साउंड कैसे हुआ अभी। तो हम लोग इसमें सार्वो इंजन ऑयल डाल देते हैं। मारो मारो सर, मारो। कम पिकअप दो ना, पिकअप कम दो, ठीक मारो। 1 मिनट मारो। ओ बंद करो। ऑयल उठ जाता है ना। तो फिर इंजन ऑयल भी उठना शुरू हो गया, ठीक है ना। तो हम लोग इधर ऊपर का कवर फाइनली टाइट कर लेते हैं, ठीक है ना। ऑयल उठता है, ऑयल पंप सही काम कर रहा है। तो फटाफट से लगा के स्टार्ट करते हैं अभी। तो फिर बाहर में काम हो गया, इसलिए लेट हो गया थोड़ा सा हमारा। तो स्टार्ट हो गया, पिकअप दो थोड़ा सा। तो फ्रेंड साउंड बिल्कुल सही हो गया इसका, बंद कर दो। तो फ्रेंड्स कंप्लीट हो गया, हम लोग तैयार कर दी, सर्विस भी हो गया और पिस्टन भी लगा दिए, ठीक है ना। कंप्लीट। तो फटाफट से हम लोग पूछ लेते हैं, गाड़ी कंप्लीट हो गया। अभी स्टार्ट है बाइक, ठीक है ना। थोड़ा पिकअप दो तो हाँ, चलो बंद करो। तो फटाफट से हम लोग पॉलिश मार लेते, ठीक है ना। तो फ्रेंड ये जो हुंडा लेवो था, इसमें जो आवाज़ था टिंग टिंग, पिस्टन सीज होने का कारण आवाज़ आता था टिंग टिंग, ठीक है ना। हम लोग पिस्टन डाल दिए, पिस्टन भी, एक रोलर भी खराब था वो भी डाल दिए, स्प्रिंग तो लगेगा। जो सामान का प्रॉब्लम था सब लगा दिया और बिल्कुल अभी साउंड सही है। बाइक स्टार्ट भी है, देखिए अभी बिल्कुल सही हो गया। तो इसी का प्रॉब्लम था, इंजन ऑयल नहीं था इंजन में, इसलिए सीज हो गया था पिस्टन, ठीक है ना। 6 से 7,000 किलोमीटर चल चुका था, इसलिए ऑयल सूख गया था, ठीक है ना। तो फिर हाईवे में गाड़ी बहुत चला, इसलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है साउंड में। तो फिर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन घंटी मिले उसको प्रेस करें, ताकि आगे जितना भी वीडियो डालेंगे आपका नोटिफिकेशन हमेशा पहुँचते रहे। तो फिर हम वीडियो आज के लिए यहीं पे एंड करते हैं।